तो यो गाइस, वेलकम बैक टू माय वीडियो। तो आज मैं आप लोगों को एक और चीज़ का ट्यूटोरियल दूंगा जो कि है हाउ टू इम्पोर्ट एसएस ग्राफिक्स गन साउंड। तो गाइस चलिए, मैं आपको आज की वीडियो में ये तो सिखाने ही वाला हूँ। तो चलिए जल्दी से अब शुरू करते हैं। तो आपको क्रिएट न्यू पे क्लिक करके कोई भी रेशियो ले लेना है। ये कोई भी रेशियो में काम करेगा। फिर आपको कोई भी ये इंपोर्ट कर लेना है। मैंने तो ये कर लिया जल्दी से। आप कोई भी कर लेना। फिर आपको जाना है इधर से ऑडियो वाले ऑप्शन में, ऑडियो में फिर आपको जाना है नीचे, सबसे नीचे फोल्डर्स दिखेगा। फोल्डर्स में आपको नीचे दिखेगा एक फ्री फायर ऑल गन साउंड। तो इसके अंदर जाना है। इसके अंदर आपको बहुत सारी मिल जाएंगी, लेकिन गाइस सारी नहीं होंगी क्योंकि ये पुराने वर्जन का नया वाला मैं ट्राई करूँगा खुद बनाने की। तो देखिए, और गाइस इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। ड्राइव वाली लिंक होगी तो उसको डाउनलोड कर लेना। तो चलिए, ये बस आज की वीडियो इतनी थी। मैं मिलता हूँ आपसे अपनी अगली वीडियो में।